हेलो गाइस, आ चुके नया गेम प्ले लेके डे 2 कंप्लीट ऑफ रोड गेम। तो आज अपने फिर से एक नई फैक्ट्री बनाने जा रहे हैं, जिसका कि हमने कंटेनर रखे थे रात को, लगता है कहीं पे छोड़ा है हमें पी पू के। अरे अरे, नशे में ट्रक इधर खड़ा कर दिया। अभी यहाँ से लेके अपने कंप्लीट करेंगे आज इसको हम पूरा। और जिसको भी मेरे साथ खेलना है साथ में ऐड होके वो मेरे को कमेंट कर दे, मैं सबको अपने साथ आईडी में शेयर कर लूँगा, मिल के इसको कंप्लीट करेंगे आईडी और नई नई वीडियो में लाता रहूँगा। और आज अपने कंप्लीट करते सिर्फ एक फैक्ट्री को। इसको करने के लिए मैं फ़िलहाल तो ट्रक को लेके जा रहा हूँ यहाँ से, नीचे से रास्ता तो उधर है, पर तुमको पता अपने को थोड़ी जल्दी है तो यहीं से चलेंगे अपना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अरे अरे, गिर गया यहाँ से, अंदर मत जाना। अबे तेरी माँ का भरोसा डेंट का सुझाया नंबर में ब्रांड कॉल के। देखो गाइस, आपने कहावत तो सुनी होगी, गई भैंस पानी में, लेकिन आज नई कहावत, गया ट्रक पानी में। अब इसको अपने डाल के टॉर्चर निकालेंगे बाहर। वैसे तो बहुत पावरफुल ट्रक है अपना, कोई बात ही नहीं है, एक बार में बाहर आ जाएगा। आज यहाँ पे बेइज्जती करवा रहा है, आगे आगे गाइस, देखा कितना बढ़िया ट्रक है अपने पास, पावर देखो इसकी। चल बेइज्जती क्यों करवा रहा है भाई, चल जा। अब देखो अब आएगा बाहर, क्या थोड़ा वजन है ना पीछे। हाँ देखा, सीधा अपने इसको लेके जाएंगे अब उधर। थोड़ा सा मेरे को लगता है पानी में और डालना पड़ेगा अपने में। यहाँ तो मेरे को कुछ दिख नहीं रहा आसपास जाने के लिए। चलो डाल ही देते पानी में। सर ट्रक कह रहा हूँ मैं, गलत में सोचा कर रहे थे तुम्हारी बात। अभी डूबा उसको, फिर यहाँ से निकाला। ये ना वैसे मेरे को पानी वाला रास्ता ख़राब ही कर गया गाइस। लगता है अपने को साथ में खेलना पड़ेगा, दो ट्रक टॉर्चर वाले रखने पड़ेंगे स्पेशल, जिस हिसाब से ये पानी में जाता है। अब इसका 5वां गियर लगा दिया मैंने गाइस, देखो ये भाग गया गैस। अब चलो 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 चलो। अरे यार, इतना भी पावरफुल नहीं है, मतलब है ठीक है, मॉडिफाई करना पड़ेगा थोड़ा सा। चलो अब सीधा लेके चलते हैं डेस्टिनेशन पे। इसमें मूवी देखने का डेस्टिनेशन बहुत बढ़िया भाई। अब इतनी स्पीड में जाएंगे, सीधा पहुंच जाएंगे वहाँ पे। तेरी माँ, अरे ये क्या हो गया। कुछ नहीं गाइस, छोटा सा ही हुआ है बस, पत्थर पड़ा था रास्ते में बीच में भाई। चल भाई क्यों बेइज्जती करवा रहा है। मुझको लगता है कम से कम एक साल में ये गेम कंप्लीट होनी चाहिए। ये देखा तुम्हारे भाई की ड्रिफ्टिंग, थैंक यू भाई, बच गया तो नहीं गिरा। अब इसको लगाएंगे अपना बैग और फिर चलते दोबारा। वैसे ऐसा टाइम बहुत लगेगा मेरे पास, एक छोटा सा आइडिया है आपको उधर लाने का, जल्दी कंप्लीट करना है गेम। वो मैं तुम्हें सभी को दिखा देता हूँ कैसे करेंगे। इसको वापस ला के फिर चलते हैं वापस। आप वीडियो एंजॉय करो, तब तक मैं थोड़ी सी सेक्सी देख के आता हूँ गाइस। ओके, तो तब तक वीडियो एंजॉय करो। मैं
हेलो गाइस, आ गया हूँ मैं अपना दिमाग लगा के वापिस। अभी देखो तुम्हारा भाई क्या करेगा। सीधा ट्रक को उठाएंगे और वहीं पे फेंकेंगे। ना कोई पानी का टेंशन, ना पहाड़ का टेंशन। उठाया फेंका, उठाया फेंका, जैसे तुम्हारे घर के तुमको फेंकते बाहर। सुबह उठाया फेंका स्कूल में, फिर शाम को उठाया घर में फेंका, सुबह उठाया शाम को फेंका। फेंका फेंका करके तुम्हारे घर वाले तुम्हारा बना देते कचूमर। लेकिन अपने भाई अपना तो कंप्लीट है, सब कुछ बेले है भाई गाइस, इसलिए तो वीडियो बना रहा हूँ। आओ देखो मेरे अभी एक तो झांट का बाल की तरफ फंसा हुआ कहीं पे। ये देखो भाई गेंद में ले लिया इसने डंडा और अंदर तक। देखा कभी ऐसा डांडू? उतार के इसको भी खेलेंगे अपने ट्रक के साथ। घर घर खेलते हैं। लग तो रहा नहीं ये कंप्लीट हो पाएगा। अरे यार मैं भी नया हूँ वैसे। अरे दबा जा, बटन नहीं क्लिक करा गाइस, पता नहीं क्या होगा इसके। अरे इसकी वो देखो यार कितनी सेक्सी है, मस्त लगती है ये शुरू से। क्या एरोप्लेन की बात कर रहा हूँ भाई, लड़की की बात नहीं करना। लड़की पे ध्यान मत देना, ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी भाई तुम्हारी। अरे भाई ट्रक गायब हो गया मेरा। अभी देखने के लाना पड़ेगा उसको भी। इधर है, मेरे को दिख नहीं रहा, एकदम से गायब हो गया भाई। किसी को दिखे तो बताना, मैं तो देखूँ। चलो मैं वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ यार, ढूंढने में टाइम बहुत लगेगा। देखो भाई झाटू मेरे को यहाँ पे खड़ा था, पता नहीं क्या कर रहा था भाई। इसको उठाया पहले भी, देखो वापिस अपने कंटेनर के साथ रखा। बस अब देखते जाओ आपके भाई का दिमाग, फिर आप भी कहोगे ओम फॉम क्या बात है। अभी देखो, अभी इसको रस्सी से बांध के रखना पड़ता, जैसे कुत्ते का पट्टा नहीं था भाई, वैसे सेम बिल्कुल। अभी अभी किधर जा रहा है, रुक जा। अरे यार मेरा ट्रक इसको खींच के लेगा नीचे। अरे चूतिया होगा। अरे भाई चलो भाई इसको वापस लेके चलते ऊपर, फिर दिखाता हूँ तुम्हें अपना पूरा पार्टी दिमाग। डाल लिया लकड़ी का ट्राला। अरे गाइस बताओ यार, मैं इस पूरे वीडियो को गाने लगाने की सोच रहा था, सॉन्ग लगाऊँ या फिर ऐसे ही सही है? तो ऐसा लगता मैयत में आया किसी के, विदाउट वॉइस ओवर, विदाउट साउंड। इससे पहले 2 वीडियो डाली थी, उस पर मेरी कॉपीराइट आ गई, तो सोच रहा हूँ कुछ नया करूँगा। कोई आइडिया दे सकता तो कमेंट में ज़रूर देना। तो इसकी गेंद में अपने डालते रस्सी, ये डाली इसकी, ये उठाया सेम जैसे तुम्हारे घर वाले तुम्हें उठाते हैं वैसे उठा रहा हूँ मैं इसको लेकर चलते जाओ। बस ऐसे ही करेंगे और ऐसे ही कंप्लीट कर देंगे भाई अपने 5 मिनट में सारा गेम। बस तुम देखते जाओ। आता हूँ मैं गाइस थोड़ी देर में, एक बार और मूड बन चुका है मेरा, आता हूँ।
प्लीज़। चलो देखते हैं कितना कुछ रहेगा अपना। अगर आज कंप्लीट नहीं हो पाया तो मैं रात को कर दूँगा इसका नाइट रन कंप्लीट पूरा, तो उसकी वीडियो आपको दे दूँगा। मैं सोच रहा हूँ ट्रॉफी चैलेंज भी कर दूँगा गाइस कंप्लीट, एक दिन ट्रॉफी एक दिन ट्रॉफी प्राप्त करके। गाइस सब्सक्राइब प्लीज़, लाइक कर देना यार, फिर सभी साथ में खेलेंगे। ओके, कमेंट में आईडी छोड़ देना। तो गाइस टाटा।